तो दोस्तों आज मौसम बाहर का बहुत ख़राब था, तो मैंने कहा आपके लिए एक एलईडी लाइट की वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों मुझे इस वीडियो पे 2000 लाइक चाहिए। अगर आपको 2000 लाइक आपने दे दिए तो मेरा दिल खुश हो जाएगा। तो दोस्तों ये आप देखें, बहुत ही प्यारा मैंने एक लाइट डिटेक्टर बनाया था, आपको दिखा दिया। पानी जल्दी कर।